शनिवार को आयोजित तहसील समाधान दिवस में अधिवक्ता रेहान खान ने प्रमुख समस्या उठाते हुए शिकायत दर्ज कराई है। उन्होंने बताया कि शाहबाद से रामपुर को जोड़ने वाला मुख्य मार्ग गहरे गड्ढों के कारण बेहद खराब स्थिति में है। बरसात के दिनों में इन गड्ढों में पानी भर जाने से आए दिन राहगीरों और वाहनों की दुर्घटनाग्रस्त होने की घटनाएं सामने आ रही हैं। रेहान खान ने प्रशासन से इस सड़क की जल्द मरम्मत कराने की मांग की है। उन्होंने कहा कि ये मार्ग क्षेत्रवासियों और यात्रियों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, लेकिन खराब सड़क के कारण लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।